सलाम अलैकुम। मेरा नाम इसामुल है। मेरे अबू का नाम अमानुल है। और तमाते तोते जो चा मला लाउटना पेड़ों मलोलो डाली चुंब सात तोते जो मलोलो नंद सात तोते जो त्यो मलोलो पुतो आए चौथे मलोलो मौत होना है इत जली पंच अथ चुंब चुंब। My name is Sanjay. My father name is Chanisar. I live in class 4. आज ये मतलब मैं पूछूंगा अच्छे तोते के बारे में। अच्छे तोते चुंब कालिया है, रंग अच्छो है से पत्तो कोने मोड़ा है।